एसी और पंखों के एवरेज तो आपने हमें निकालते हुए देखा ही होगा, लेकिन जो दोस्त मुझे बार बार ये कह रहे थे कि यार आपके पास जो फ्रिज आए तो फ्रिज की हमें आप एवरेज निकाल कर बताएं कि इसमें से क्या क्या चीज़ें निकलती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं फराजी मेटल। आज के वीडियो में मैं आपके साथ ये सारी बातें शेयर करूँगा कि हमारे घरों में जो इस्तेमाल होने वाली फ्रिज है इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं और ये हमें कितने पैसों में लेनी चाहिए और इसकी एवरेज जो है वो क्या बनती है। मैंने जो है वो एसी और पंखे वगैरह खोले थे और उसकी मैंने आप लोगों के साथ एवरेज जो थी वो मैंने शेयर की थी। ये हमारे पास एक हायर कंपनी की फ्रिज आई है, तो इसको खोलते हैं और देखते हैं कि इसमें से क्या क्या चीज़ें निकलती हैं, कितना कॉपर निकलता है, कितना स्क्रैप निकलता है, प्लास्टिक कितना निकलता है और सिल्वर इसमें से कितना निकलता है। हायर की ये फुल जो है वो फुल साइज़ की फ्रिज है। ये हमने ऐसे ही लिया लमसम 12,000 रुपये की। इसकी एवरेज निकाल के मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, तो चलते हैं वीडियो की जानिब।
पहले आप और पीस है हाई कोर्ट। लो जी, ये शीट निकली है सिल्वर की, 1 किलो 900 ग्राम इसमें से सिल्वर निकला है। ठीक है, देन ये कंप्रेसर निकला है, ये डन फास्ट वाला कंप्रेसर है। ये 9 किलो और 800 ग्राम इसका वज़न हुआ है। ठीक है, सिल्वर भी निकला है और स्क्रैप भी निकला है और कंप्रेसर भी। अब तांबे की बारी है, तांबा देखते हैं कि कितना निकला है इसमें से। ले जी, इसका तांबा निकला है तकरीबन को 600 ग्राम तांबा है इसका। ये देखें 600 ग्राम इसमें से तांबा निकला है। अगर वो निकला था ना पाइप दूसरा, तो ये तकरीबन 1 किलो 200 ग्राम बन जाना था, लेकिन बहरहाल चले, तो लोहे का निकला है। तो ये 600 ग्राम इसका तांबा निकला है। ये जी प्लास्टिक इसका बनाया है 10 किलो। ये 100 रुपये के हिसाब से तकरीबन 1000 रुपये का ये बन जाता है जी। तो हमने ये फ्रिज जो है वो खोल ली और आपके सामने मैंने आपको बता दिया कि क्या क्या चीज़ें इसमें से निकली हैं। और अल्लाह आपका भला करे। ये हमने 12,000 रुपये की ली थी, तो इसको हिसाब हम कर लेते हैं कि इसका हिसाब करते हैं और देखते हैं कि ये कितने पैसे इसके बने हैं टोटल खोल के। 33 किलो 600। स्क्रैप का रेट हमने इसका लगाया 140 रुपये। 4,700 रुपये का इसका स्क्रैप बना है और 9 किलो 800 500, 4,900 रुपये का इसका कंप्रेसर बना है और 1,800 रुपये का तकरीबन इसका तांबा बना है और 1,000 रुपये का इसका प्लास्टिक और 1,600 रुपये का तकरीबन इसका वो क्या कहते हैं सिल्वर बन गया। ठीक है, और 1,600 जमा 4700, 4,900, 1,800 जमा 1,000। लें जी, ये खोल के जो है ना वो 14,000 रुपये की बनी है। ठीक है, और ये हमने ली थी 12,000 रुपये की फुल साइज़ की। अगर तो इसका वो निकल आता ना क्या इसको कहते हैं जो पाइप, वो मैंने आपको वीडियो में दिखाया कि अगर तो वो तांबे का निकल आता तो फिर इसमें से तकरीबन कोई 1,000 रुपया और बच जाना था। लेकिन हायर जो है वो अब वो पाइप लोहे का डाल रही है और इस वजह से इसके पैसे जो है ना वो कम बने हैं। तो पिछले दिनों में हमने एक फ़्रिज खोली थी, तो उसको जो उसके पीछे वाली जाली थी वो भी तांबे की निकली थी और ये जो पाइप है इसका ये भी तांबे का निकला था। तो वो इससे छोटी फ्रिज थी, वो तकरीबन 15,000 रुपये की बन गई थी। तो ये जो है ये तकरीबन 14,000 रुपये की खोल के बनी है। इसमें से हमें 2,000 रुपया मजदूरी हुई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर किसी आइटम के बारे आप जानना चाहते हैं तो उसको कमेंट बॉक्स में हमें बताएं। इंशाल्लाह ताला उसके ऊपर भी आपको वीडियो एक बना कर देंगे अच्छी सी। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।